तो गाइस जरा गौर से इस पंछी को देखिए। आपको लग रहा होगा कि ये पंछी इतने घने जंगल में बड़े बड़े जानवरों के बीच कैसे रह रही होगी, लेकिन आपको बता दें कि ये पंछी इतनी खतरनाक और खूंखार है कि इसे बुचर बर्ड्स के नाम से जाना जाता है। लेकिन आपको बता दें कि ये पंछी अपने शिकार के ऐसे पॉइंट पर अटैक करती है कि जिससे सामने वाले जीव का शरीर पैरालाइज हो जाता है। शिकार करने के बाद ये अपने खाने को अपने ठिकाने पर ले आती है, लेकिन आपको बता दें ये कोई नॉर्मल टहनियों के ऊपर नहीं बैठती, बल्कि उन टहनियों के ऊपर बैठती है जिसके ऊपर कांटे लगे हों, ताकि ये अपने शिकार को उन कांटों के बीच फंसा सके। और ऐसा इसलिए ताकि ये उसे इच्छा अनुसार कभी भी खा सके। अगर आपने गौर की होगी तो किसी किसाई की दुकान पर भी मांस ऐसे ही टंगा होता है। बस इसी वजह से इसे बुचर बर्ड्स के नाम से जाना जाता है।